नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं हिमालय कंपनी का ब्राज़ोल। ब्राज़ोल जो है ये एक आयुर्वेदिक टैबलेट है। एलर्जिक ब्रोंकोटाइटिस, एलर्जिक रिनाइटिस में बहुत ही अच्छा रिजल्ट है दोस्तों। अगर आपको कफ संबंधित प्रॉब्लम रहती है, छाती आपकी रुक जाती है, बार बार आपको खांसी आती है, बलगम आपके अंदर रहती है, बलगम निकलती नहीं है और रात को सोते समय खराटे आते हैं और सांस फूलती है, तो आप इस टैबलेट को दिन में 2 बार लीजिए। 2 टैबलेट दिन में 2 बार लीजिए। आप देखें कि आपकी जो प्रॉब्लम है कुछ ही दिनों में बिल्कुल ठीक हो जाएगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाएं। धन्यवाद दोस्तों।